प्रॉब्लम हमें कस्टमर बता के गया है कि थोड़ा देर 2-4 मिनट चलने के बाद क्या होता है, इसका आवाज़ ऑटोमेटिक कम हो जाता है और बहुत हल्का हल्का आवाज़ निकलता है। तो अभी हम क्या करेंगे, टेस्ट कर लेते हैं। हमें तो बोल के गया था कि इसका आवाज़ कम हो जाता है, तो हम यहाँ पे एम्पियर में से लगा के चेक करते हैं। देखिए एम्पियर में हम लगा दिए हैं, ब्लूटूथ बोल दिया है। यहाँ से हम अपने देखिए सॉन्ग को प्ले करेंगे और देखेंगे इसमें। यहाँ पे हम अपना फ़ोन रखें और प्ले करते हैं। फिर से ऑन करेंगे, Bluetooth mode paired. फिर अभी किया तो क्या करेंगे, इसको ऑन करते हैं। देखिए इसका आवाज़ ऑटोमेटिक कम हो गया और यहाँ से हम आवाज़ को कम नहीं किए हैं और यहाँ से भी देख सकते हैं। देखिए 50 मेरा वॉल्यूम है और यहाँ से देखिए वॉल्यूम भी फुल कर दिए हैं। देखिए वॉल्यूम भी फुल है मेरा और आवाज़ भी मेरा डाउन हो गया। तो अब इसको खोल के देखेंगे क्या होता है। फिर से ऑन करके एक बार देखते हैं। देखिए फिर से देखते हैं। देखिए अब फिर यहाँ सॉन्ग प्ले करेंगे। अभी फेयर नहीं हुआ है, फेयर कर लेते हैं एक बार, फिर देखते हैं कि हाँ फेयर हुआ। अब सॉन्ग को प्ले करते हैं। वॉल्यूम भी देखिए, बेस भी और आवाज़ यहाँ से 50 कर दिए। अपना मोबाइल का भी देखिए फुल है। देखिए इसका आवाज़ कम हो गया और देखिए हल्का हल्का कट कट आवाज़ आ रहा है। तो क्या करेंगे, जो कि हम एम्पियर में लगाए थे, देखिए एम्पियर मेरा 2 आ रहा है। ये एम्पियर में गिनती नहीं आता है। इसको ऑफ करते हैं और खोलते हैं, देखते हैं इसमें क्या हुआ है। हम यहाँ से इसे क्या करेंगे, उल्टा कर लेते हैं पहले और प्रॉब्लम देखते हैं इसमें क्या हुआ है। तो चलिए, तो अब इसको हम खोलेंगे। खोलने के बाद पता चलेगा इसमें प्रॉब्लम क्या है। इसका स्क्रू खोलते हैं पहले। स्क्रू खोलने के बाद तब चेक करेंगे हुआ क्या है। जो कि यहाँ पे बहुत सारा स्क्रू लगा है और सब स्क्रू खोलने के बाद चेक करेंगे। देखिए, और ये आवाज़ तो ऐसी से भी हो सकता है और आउटपुट में जो डायोड लगा रहता है उसे भी हम चेक करेंगे। पहले इसे खोल लेते हैं, जो कि यहाँ मेरा बहुत सारा नट लगा हुआ है। इसका स्क्रू पहले सब खोलते हैं। देखिए वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए हम थोड़ा जल्दी खोलते हैं। अब यहाँ से इसे खोलेंगे, बस आखिरी नट बचा है। इसको पकड़ के देखिए, ये जो वायर रहता है, जो कि मेन लीड रहता है, इसको ऐसे खींचेंगे। देखिए ऐसे खींचने के बाद देखिए आप आराम से निकाल सकते हैं, इसमें कोई धरफड़ी नहीं है। ऐसे खींचे, आ गया मेरा बाहर। देखिए अब क्या करेंगे, अब इसके पीछे क्या करेंगे, उल्टाएंगे सही से। यहाँ जो मेरा देखिए ये बेल्ट लगा हुआ है, इस बेल्ट को पहले क्या करेंगे, सोल्डरिंग की मदद से इसे पहले काटेंगे। कट गया। देखिए अब तार मेरा छोटा पड़ रहा है, तो इसको क्या करेंगे, यहाँ से 2 स्क्रू लगा है,
देखिए यहाँ पे 2 स्क्रू लगा है, तो इसको पहले खोलेंगे। और देखेंगे कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। इसका आवाज़ 2 मिनट भी बजाना होगा। देखिए इसका आवाज़ डाउन हो गया। तो इसे खोल लिए और देखते हैं क्या हुआ है। इसे कर लिए। अब इसका ये बोर्ड ले लिए। यहाँ जो ये रहता है जो कि ऑक्स वाला, जो मोबाइल में लीड में डाल के चेक कर सकते हैं। यहाँ से इसको खोल देंगे। अभी मेरा छोटा पड़ रहा है ना, इसलिए ये खुल गया। अब ये ट्रांसफार्मर का जो वायर है इसको भी खोल लेंगे, क्योंकि मेरा दिक्कत हो रहा है। नहीं तो क्या करेंगे, हम इसको ऐसे झुकाएंगे ऐसे, और इसे यहाँ पे रख लेंगे। देखिए अब यहाँ पे बढ़िया से हो गया। अब देखते हैं, ये तो तार अभी मेरा टूटा है। चलिए ये किसका है बाद में देखेंगे, पहले देखते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो यहाँ पे हीट तो हुआ है प्लेट, अभी 2 मिनट भी नहीं बजा, प्लेट हीट हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए यहाँ काला हो गया है, ये काला हो गया है। और पहले इसका क्या करेंगे, चेक करेंगे। इसका चेक करेंगे ये डायोड। तो क्या करेंगे, पहले मीटर लेते हैं। हम मीटर लिए और कंटिन्यूटी रेंज पे करेंगे। तो हम यहाँ पे डायोड को, यहाँ पे कंटिन्यूटी रेंज हो गया है मेरा। और यहाँ देख रहे हैं डायोड, देखिए ये मेरा डायोड सही बता रहा है। और इस साइड से भी चेक कर लेते हैं। देखिए मेरा डायोड सही है। इस साइड से भी चेक कर लेते हैं। देखिए ये मेरा डायोड सही है, ये वाला। तो हल्का इसमें भी पाया, फिर वही, यानी कि ये मेरा डायोड सही है। तो इसको भी चेक कर लेते हैं। देखिए रीडिंग आ रहा है मेरा डायोड में। देखिए इधर से भी चेक कर लेते हैं। देखिए ठीक है। और एक बचा एक, ये देखिए ये भी मेरा सही है। और इधर से भी चेक कर लेते हैं। देखिए बीप गया, इसका मतलब सही है। ये जो लगा है 2 गो ट्रांजिस्टर, जो कि ये होता ये है कि आउटपुट में जो आवाज़ निकलता है तो इसी से, यानी कि सीरीज होकर निकलता है। देखिए ये शॉर्ट रहेगा, देखिए जो कि बीप आवाज़ आता है, यहाँ पे दिखा सकते हैं। देखिए ये मेरा सही है। अब क्या करेंगे, इसको जो मेरा आवाज़ कम हो गया था बजते बजते, जो हम भी यहाँ पे चेक किए और वीडियो में आप देख रहे हैं कि आवाज़ कम हो गया था। तो क्या करेंगे, इसका वोल्ट चेक कर लेते हैं कि 5 वोल्ट हमारा ड्रॉप तो नहीं हो रहा है। तो बोर्ड को उल्टा लेते हैं पहले। देखिए ये मेरा 5 वोल्ट, इधर से देख सकते हैं। देखिए ये मेरा 5 वोल्ट, और यहाँ पे रखें, इसको उल्टा लेते हैं पहले और सीरीज में डाल दिए। देखिए अभी हल्का आवाज़ है, जैसे बजते बजते हो गया था वैसे ही आवाज़ है। तो यहाँ पे मेरा 7805 लगा है, L7805। तो हम यहाँ पे DC रेंज पे करेंगे पहले। देखिए DC रेंज पे कर लिए और इसको चेक करेंगे। ये मेरा बीच वाला होता है, जो कि ग्राउंड होता है, बीच वाला। यहाँ पे हम चेक किए और देखिए इधर है, हम यहाँ पे ग्राउंड पहले बढ़िया से रखेंगे। देखिए ये ग्राउंड हुआ मेरा। और यहाँ पे चेक करते हैं पहले। देखिए ये मेरा 17, 80 और 81 हो रहा है, ये ठीक है। और आउटपुट में देखते हैं। देखिए 498 वहाँ पे मेरा वोल्टेज सही है, ऐसी मेरा सही है, ऐसी में कोई दिक्कत नहीं है। और मेन कैपेसिटर जो रहता है ये वाला, देखिए ये वाला कैपेसिटर, इसको भी चेक कर लेते हैं। देखिए तो इसको क्या करेंगे, 200 रेंज पे कर दिए DC। और ये जो मेरा कैपेसिटर है, देखिए कैपेसिटर, और ये देखिए हम सही से रखेंगे। देखिए 18.6 दिखा रहा है, जो कि मेरा सही है। और इधर ग्राउंड रखें दूसरा कैपेसिटर। देखिए 18.6
4 और 5 हो रहा है, ये भी वोल्टेज मेरा सही है। अब बात क्या आता है कि मेरा साउंड कम क्यों हो जाता है, तो देखते हैं। देखिए यहाँ मेरा, देखिए ये इनपुट का है जो है, जो छू के हम दिखाएंगे अभी। देखिए हल्का हल्का हमिंग आ रहा है। तो देखिए यहाँ पे जो पहले जो लगा था आवाज़ ज़्यादा हो गया होगा या ज़्यादा भर गया होगा। देखिए यहाँ पे एक, देखिए यह छोटा सा दिखा रहे हैं। देखिए यहाँ पे जो कि यहाँ पे जम्पर मारा होगा, तो जम्पर आवाज़ ज़्यादा होने के वजह से वो तार पिघल के हट गया। तो एक बार फिर हम आवाज़ चेक करके दिखा देते हैं आपको। तो हम यहाँ पे ब्लूटूथ मेरा कनेक्ट नहीं हुआ है अभी, हम ब्लूटूथ कनेक्ट करेंगे और देखते हैं कि आवाज़ कैसा है। मेरा कनेक्ट हो रहा है, तो इसको कनेक्ट होने दीजिए पहले। अब इसमें चेक करेंगे कि मेरा फॉल्ट कहाँ से आता था। अभी मेरा फेयर हो गया और यहाँ से हम यूट्यूब में गए और यहाँ पे गाना प्ले करते हैं। देखिए वॉल्यूम फुल कर दिए, आवाज़ भी कर देते हैं। देखिए आवाज़, तो यहाँ बात क्या आता है कि मेरा साउंड कहाँ से कम हो गया था। साउंड मेरा कम कहाँ से हो गया था। देखिए यहाँ पे एक जम्पर जो लगा था, तो इस जम्पर को क्या करेंगे, हम शॉर्ट करेंगे। देखिए ये जम्पर और ये वाला को हम इससे शॉर्ट करेंगे। देखिए तो यहीं से मेरा आवाज़ कम हो गया था। तो सिंपली इसमें कुछ करना नहीं है, फिर करके दिखा रहे हैं। तो यही मेरा प्रॉब्लम था। तो क्या करेंगे, इसको पहले सोल्डरिंग करेंगे और पहले इसमें सोल्डरिंग कर देते हैं। देखिए अब बढ़िया से हो गया, अब इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब हम कटर का यूज किए क्योंकि थोड़ा मोटा वायर था। अब एक ब्रश लेंगे हम, जो कि अब ब्रश से साफ करेंगे और हम यहाँ पे परमप्लास्ट बॉल ले लिए हैं और इसे हल्का इसमें डुबाएंगे और बोर्ड को क्लीन कर देंगे। तब क्लीन करने के बाद और फिर आपको साउंड चेक करके दिखाएंगे और वोल्टेज भी दिखाएंगे। देखिए इसे बढ़िया से क्लीन करना है हमें। देखिए अभी क्लीन हो गया। देखिए अब क्या करेंगे, इसे ऑन करेंगे। अब इसे ऑन करेंगे। इसका साउंड अब बढ़ गया है। अब फेयर होने दीजिए, तब हम आपको चेक करके दिखाएंगे कि मेरा साउंड कैसा है। तो हम यहाँ से अपना ये कनेक्ट कर लेंगे, कनेक्ट होने दीजिए। तब क्या करेंगे, हम डीसी रेंज पे है मेरा। अब वोल्टेज भी चेक करके दिखा देंगे कि मेरा वोल्टेज ड्रॉप तो नहीं हो रहा है ना, क्योंकि वो तो हम देख लें कि वहाँ सोल्डिंग मार दिए, लेकिन अब चेक भी करके दिखा देते हैं कि वोल्टेज ड्रॉप होता है कि नहीं होता है। यहाँ पे फेयर हो गया, ऑन किए। यहाँ पे हम ये 5 वोल्ट रहा मेरा। देखिए जहाँ की एसी लगा है, ये आउटपुट का है। यहाँ पे एक वायर रखेंगे प्लस और एक वायर रखेंगे यहाँ पे माइनस। देखिए यहाँ पे 20 पे रख के दिखाते हैं आपको 5 वोल्ट। देखिए अब इस गाना को ऑन, अब मेरा ये क्लियर हो गया। अब पैक करेंगे तो तब फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और ऐसे ही टावर, होम थिएटर और अलग अलग प्रोडक्ट पे हम वीडियो बनाते हैं। तब तक के लिए जय हिंद।